मुड़िया पूर्णिमा मेले में अव्यवस्थाओं का आलम देखने को मिला। मेले में एक तरफ श्रद्धालुओं का हुजूम उमड़ रहा है तो दूसरी ओर खर्राटे मारती पुलिस की तस्वीर सामने आई है। राजस्थान में पड़ने वाले 1.5 किलोमीटर परिक्रमा मार्ग में प्रशासन द्वारा मेले के लिए किए गए प्रबंधों में कई जगह चूक नजर आई है। जिला प्रशासन के पुख्ता इंतजाम के दावे परिक्रमा मार्ग में फेल होते दिखाई दिए। गोवर्धन में 5 दिवसीय राजकीय मुड़िया पूर्णिमा मेला शुक्रवार से शुरू हो गया है। हालांकि 10 जुलाई एकादशी से भक्तों की भीड़ मेले में उमड़ेगी। यह मेला 14 जुलाई तक चलेगा। भरतपुर जिले के डीग उपखंड के गांव पूंछरी में 1.5 किलोमीटर परिक्रमा मार्ग पड़ता है। जिला प्रशासन की तरफ से मेले को लेकर पूर्व में ही तैयारियां शुरू कर दी गईं, लेकिन मेला शुरू होने के बाद भी व्यवस्थाओं में चूक नजर आई। प्रशासन की तरफ से किए गए व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम फेल दिखाई दिए। राजस्थान की कच्ची परिक्रमा मार्ग में मुकुट, मुकारविंद और श्रीनाथ जी मंदिर में लाइट खराब होने के चलते अंधेरा रहा, जिसके कारण श्रद्धालुओं द्वारा अपनी अपनी मोबाइल टॉर्च जलाकर परिक्रमा करते दिखाई दिए। कई श्रद्धालु अंधेरे के चलते गिर गए और घायल हो गए। वहीं रात मेले में डीग प्रशासन की तरफ से लाउड स्पीकर बजाने पर पाबंदी है, फिर भी रात भर डीजे बजने के साथ साथ सांस्कृतिक कार्यक्रम चलते रहे। वहीं पुलिस के कंधों पर सुरक्षा की जिम्मेदारी है। मेले में जिम्मेदार खर्राटे मारते दिखाई दिए। वहीं परिक्रमा मार्ग में जगह जगह कार्यक्रम हो रहे हैं। पुलिस कर्मियों की लापरवाही के चलते श्रद्धालु बीच रोड पर ही इकट्ठे हो जाते हैं, जिससे अन्य श्रद्धालुओं को परिक्रमा देने में परेशानी हो रही है। डीग एसडीएम हेमंत कुमार और सीओ आशीष कुमार एवं अधीनस्थ अधिकारियों के साथ रात को परिक्रमा मार्ग का निरीक्षण करके वापस डीग लौट जाने पर सुरक्षा कर्मी ड्यूटी पॉइंट पर सोते नजर आए। दूसरी ओर निगरानी के लिए बनाए गए वॉच टावर पर सुरक्षा कर्मी रात में नदारद दिखाई दिए। मेला में राजस्थान पुलिस के विभिन्न पॉइंटों पर 300 पुलिसकर्मी लगाए गए हैं। गोवर्धन 7 कोसीय परिक्रमा मार्ग में भारी सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। 9 एएसपी, 23 सीओ, 66 निरीक्षक, 339 एएसआई, 1795 हेड कांस्टेबल, 34 एसओ, 125 महिला कांस्टेबल, 5 टीआई, 50 टीएसआई, 374 कांस्टेबल सहित भारी पुलिस जाब्ता लगाया गया है। ये मुड़िया पूर्णिमा का जो मेला है वो कल दिनांक 8 तारीख से शुरू हो चुका है। आज दूसरा दिन है और इसके लिए पुलिस प्रशासन की तरफ से माकूल व्यवस्था की गई है। लगभग 300 से अधिक का जाब्ता भरतपुर पुलिस, राजस्थान पुलिस की तरफ से लगाया गया है। वॉच टावर भी 3 बनाए गए हैं निगरानी के लिए। पार्किंग की भी माकूल व्यवस्था की गई है और बराबर गश्त और जो हमारे फिक्स पॉइंट लगाए गए हैं वहाँ पर हमारा जाब्ता बिल्कुल मुस्तैदी से कानून व्यवस्था एवं सुरक्षा व्यवस्था है उसे बनाए हुए हैं।